पदवीधरचा आज उमेदवारी अर्ज दाखल करतायत अनिल परब यापूर्वी विधानपरिषदेत होते विधानसभा सदस्यांच्या मदती होते पाच तारीख स्वराज्य मतदारसंघाच्या निवडणूक आहेत त्यात शिक्षक मतदारसंघ आहेत पदवीधर मतदारसंघ आहेत मुंबईतले शिक्षक आणि पदवीधर मतदारसंघ हे दोन मतदारसंघ शिवसेना लढवतात आणि पदवीधर मतदारसंघासाठी आज शिवसेना नेते आमचे सहकारी अनिल परब हे उमेदवारी अर्ज दाखल करत नाशिक शिक्षक मतदारसंघ सुद्धा शिवसेना संदीप गुळवे हे तिथे आमचे उमेदवार आहे कोकणामध्ये सुद्धा निवडणूक आहेत आणि आम्ही महाविकास आघाडी म्हणून एकत्र काँग्रेस राष्ट्रवादी काँग्रेस शिवसेना हे महाविकास आघाडी म्हणून आम्ही एकत्र निवडणूक आलो आणि आम्हाला खात्री आहे आम्ही एकत्र आहोत उत्तम प्रकारे नोंदणी झालेली आहे उत्तम चेहरे आम्ही दिलेले आहेत त्याच्यामुळे या सर्व जागा आम्ही जिंकतो तर नाशिकच्या जागेचा आपण उल्लेख केला तिकडे आपण खूप मेहनत घेतली होती गेल्या सहा वर्षापूर्वी या मात्र ते आमदार आता आपल्या हे बघा की ते आमदार जरी आमच्या बरोबर नसले तरी मतदार आमच्या बरोबर आहे संदीप गुळवे हे मराठा शिक्षण प्रसारक मंडळाचे संचालक आहेत राजकीय सामाजिक शिक्षण क्षेत्रात त्यांचं मोठ संपर्क आणि काम आहे योग्य उमेदवार आहे आणि ती जागा शिवसेनेकडे पुन्हा एकदा जिंकून येईल जयराम का बयान है की इलेक्शन कमीशन को न्यूट्रल हो, होना चाहिए और एक न्यूट्रल होना चाहिए इलेक्शन कमीशन पे सवाल जयराम देखिए इलेक्शन कमीशन के बारे में लोगों के मन में बहुत शंका है इलेक्शन कमीशन एक न्यूट्रल बॉडी एक संविधानिक संस्था है लेकिन जिस तरह से बार बार हमको जाकर सभी विपक्षी दलों को जाकर चुनाव आयोग के सामने हाथ जोड़ना पड़ता है कुछ बातें सामने लानी पड़ती है और चुनाव आयोग भी सुना सुना करती है ये इंडिपेंडेंट बॉडी का लक्षण नहीं है प्रधानमंत्री तो चुनाव होने के चुनाव के दिन ध्यान को बैठते हैं और पूरा फोकस चैनल पर उनका ऊपर आता है एक प्रकार से आचार संहिता कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन देश के गृह मंत्री तो जयराम रमेश जी ने कहा है गृह मंत्री देश के विभिन्न क्षेत्र में लगभग दिन सौ कलेक्टर और डीएम को फोन करके जो सूचना देते हैं ये कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन है पोलिंग एजेंट को आ, जिस तरह से रोका गया पोलिंग एजेंट उम्मीदवार ये भी ठीक नहीं है पहले कभी हुआ नहीं एग्जिट पोल जिस तरह से आ रहे हैं और उस माध्यम से प्रेशर किया जा रहा है लोगों के ऊपर मानसिक ये भी ऑफ कंडन का उल्लंघन है कल आप काउंटिंग शुरू होगा तब क्या होगा मुझे पता नहीं तो हम बार बार चुनाव आयोग से कहेंगे कि आप इंडिपेंडेंट एक कहना पड़ता है इस देश में लोकतंत्र तो में कि आप इंडिपेंडेंट बॉडी है आप समझ लीजिए आप किसी के गुलाम नहीं हो चाहे बीजेपी हो चाहे और कोई सत्ताधारी पार्टी हो आप उनके गुलाम नहीं हो आप इंडिपेंडेंटली काम करो लेकिन चुनाव आयोग काम नहीं चुनाव आयोग बीजेपी की एक्सटेंडेड ब्रांच बीजेपी बी के एक शाखा इस तरह से काम कर रहे इसलिए इस देश का लोकतंत्र 10 साल में संकट में आया खतरे में आया तो हम कल पूरी एकजुटता से हमारे लोगों को कहा है आखिरी होट, होट की गिनती होने तक आप वहां बैठिए डट के रहिए आपके ऊपर दबाव लाया जाएगा तरह तरह के हथकंडे अपनाए जाएंगे आ? आपको डिमोरलाइज किया जाएगा लेकिन आप वहाँ से हटे नहीं ये हमारा हमारे सभी इंडिया आघाड़ी के जो प्रमुख लोग हैं कार्यकर्ता हैं पोलिंग और बूथ के एजेंट है वहाँ के सबको संदेश दिया है सर आ, अपन ज्यादा शाही मध्य शिकला शाला कांग्रेस ने निर्माण के लिए नाना पटोले ने का आपला विषय का है सर पोस्टल पोस्टल इलेक्टोरल की तरफ से जो मार्ग है उससे वोट जो तो है वो काउंट किए जाए कांग्रेस कि की तरफ से उनका, उनका निर्णय पहले आप डिक्लेयर कर दिए पोस्टल बैलेट का जो ट्रेंड होता है वो बहुत महत्वपूर्ण तो ट्रेंड्स होता है जैसे आपने देखा होगा मध्य प्रदेश की गिनती जब हुई विधानसभा की चुनाव राजस्थान की पोस्टर बैलेट में कांग्रेस आघाड़ी पर रही और बाद में अचानक ट्रेंड बदल गया कैसे बदल गया किसी को बता नहीं। तो हमने ये मांग की है कि पोस्टल बैलेट की गिनती हो जाए ठीक से और उनका जो निर्णय है वो पहले डिक्लेयर किया उद्धव ठाकरे पंद्रह दिन पंप्रधान नरेंद्र मोदी सरकार मध्य शामिल होते मोटा दावा रवि राणा करते वो रवि राणा सका सका ना वगेता है तुम्हें त्यांचा राजकारणाशी संबंध आला कधी शिवसेना पक्ष या देशाच्या राजकारणातला सगळ्यात जुना पक्ष आहे का आणि बाळासाहेब ठाकरेने स्थापन केलेला हा पक्ष उद्धव ठाकरे पंचवीस वर्षापेक्षा जास जास्त काळ या पक्षाचं नेतृत्व करत आहे त्या पक्षाचे स्वतःचे अठरा खासदार निवडून सुद्धा आलेले आहेत परत निवडून येत अशा पक्षाच्या भूमिकांवरती

भारत की तरफ है और हमें आगे बढ़ने की नहीं नहीं सिर्फ कैमरा का ध्यान मोदी जी की तरफ था दुनिया का ध्यान नहीं है दुनिया का ध्यान हमारे तरफ इसलिए है कि या क्या इस देश पे लोकतंत्र बचेगा क्या मोदी जी लोकतंत्र को बचने देगा तो उसका ऊपर दुनिया का ध्यान क्या मोदी जी ठीक तरह से काउंटिंग होने देंगे ये इस तरह इस तरह दुनिया का ध्यान हमारे यहाँ चल रहा है तो देश के लेवल पे मीटिंग चल रही है कंट्री वाइज जो है इंडिया अलायंस की मीटिंग चल रही है हम देख रहे हैं क्या महाराष्ट्र में भी ऐसी कोई मीटिंग डेफिनेटली चल रही है डेफिनेटली चल चलेगी आज हम सूचना पक्ष प्रमुख उद्धव ठाकरे जी के साथ हमारी बैठक होगी हमारे जो कार्यकर्ता है राज्य भर में तो पोलिंग एजेंट है जो हमारे जो जो उम्मीदवार है उनसे हमारी बातचीत होगी यही सबको सूचना दी जाएगी क्या आखिर तक आप डटे रहो स्ट्रैटेजी बनाई जाएगी आगे के लिए स्ट्रैटेजी जो बनती है वो ऐसी कैसे लोकसभा इलेक्शन आप जितनी सीट्स प्रोजेक्ट कर रहे हैं अगर उतनी आई तो कैसे डायनेमिक्स तो, चेंज होंगे क्या क्या आगे की महाराष्ट्र की मैं बात करू एग्जिस्ट पोल को भूल जाइए कल एक बजे आप मुझसे बात कर लीजिए हम थर्टी प्लस सीट जीतने जा रहे हैं 30 ये मैं दावे के साथ नहीं, मैं मेरे आत्मविश्वास गर्जा हिंदुस्तान सब्सक्राइब करा आणि ताज्या घडामोडी जाणून घेण्यासाठी बेल आयकॉन प्रेस करा